तो हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज है मेरे ब्लॉगिंग का डे 8। आज मेरे बाहर का काम सिर्फ एक ही है और मेरे दुकान पे काम आज ज़्यादा है। तो मैं दुकान पे सबसे पहले रेडी होकर के आ गया दुकान पे। दुकान आने के बाद थोड़ा गाड़ी में थोड़ा माल डाला और अपने कामों को लेके निकल गया लोकेशन की तरफ। तो आज मेरा सिर्फ बाहर का एक ही काम है। तो वहाँ पे पहुँच कर सबसे पहले मैं मशीन चेक किया तो उसका इनलेट वाल ख़राब था। इसका इनलेट वाल चेंज करके मशीन को रेडी करके निकल गया अपने एक दुकान की तरफ। तो दुकान पहुंचकर मुझे मशीन रेडी करने का काम मिला। तो मैं सबसे पहले अपने पहले मशीन को चेक किया तो उसका गियर प्रॉब्लम था। मैं सबसे पहले पल्सेटर को खोल लिया, उसके बाद गियर पाने से गियर का नेट भी खोल दिया और ड्रम को ढीला कर दिया। फिर मशीन को नीचे झुकाकर उसका गियर बॉक्स खोल लिया और गियर बॉक्स खोल के उसको बाहर निकाल लिया। उसको बाहर निकालने के बाद उसमें नए गियर की फिटिंग चालू कर दी। तो दोस्तों, जब तक मैं गियर को फिट कर रहा हूँ, जब तक अपने छोटे भाई को लाइक फॉलो ज़रूर करें। तो दोस्तों, फाइनली गियर फिटिंग करके हो गया और ड्रम को फिटिंग करने चालू कर दिया। तो ड्रम को फिट कर दिया और पल्सेटर को भी लगा दिया। तो फाइनली अपनी मशीन रेडी हो गई है। फाइनली अपने पहले मशीन को रेडी करके दूसरे मशीन को चेक किया तो फिर कुल चालू ही थी, सिर्फ इसका पैनल ही चेंज करना था। तो मैं पैनल को निकाल लिया और फिर उसमें दूसरा ये पैनल लगा के रेडी कर दिया मशीन को। दूसरे मशीन को रेडी करके तीसरे मशीन को चेक किया तो वो बिल्कुल चालू ही थी। और चौथे मशीन को चेक किया तो उसमें सप्लाई ही नहीं आ रहा था, जिसका फ्यूज खराब। तो मैंने फ्यूज को ठीक करके मशीन को चालू कर दिया। अब मुझे लग गई तो भूख, तो मैं अपने कम्मों को लेके आ गया दुकान पे। तो पहले कुछ खाया और फिर खाने के बाद आ गया दुकान पे। दुकान पे आने के बाद पांचवी मशीन को चेक किया तो उसका भी गियर खराब हुआ था। तो मैं सबसे पहले टॉप को खोल लेता हूँ और फिर उसके बाद पल्सेटर को भी खोल लेता हूँ और फिर उसके बाद ड्रम को ढीला करके गियर को खुद भी खोल लेता हूँ। तो फाइनली गियर को खोल के उसको बाहर निकाल लिया। उसको बाहर निकालने के बाद नए गियर की फिटिंग चालू कर दी। Sorry, it's DJ. गियर बिठाने के बाद इनर और आउटर ड्रम दोनों को क्लीन करके ड्रम को बिठा दिया और फाइनली उसका चेकनेट भी टाइट कर दिया। गियर का पूरा फिटिंग होने के बाद फाइनली अपनी मशीन रेडी हो गई है। तो दोस्तों, आज का अपना काम पूरा हुआ। मिलते हैं कल की वीडियो में। अभी के लिए थैंक यू, बाय। ऐसे ही टेक्निकल वीडियो के लिए लाइक फॉलो और सब्सक्राइब जरूर करें।